हेलो दोस्तों, ये हमारे पास बोलेरो पावर प्लस BS6 है जो कि यूरिया वाला है। आप देख सकते हैं ये इसका यूरिया का है जो कि बहुत ज़्यादा चौक हो चुका है। और चौक होने का हम आपको रीज़न बताते हैं कि इसमें चौक क्यों हुआ और क्या दिक्कत आई है। ठीक है, अभी दिखाते हैं मैं आपको। ये जो टर्बो है, एक टर्बो एयर है, एक टर्बो एयर है BS6 का। ये टर्बो हमने अभी गाड़ी में से खोला है, तो मैं आपको दिखाते हैं कि इसमें एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। ये देख सकते हैं इसकी कोण में हद से ज़्यादा पिले है।